अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हम पावर ब्लू स्प्लिट इनो को अल्बाइनो रेड आई के साथ लगाते हैं तो रिज़ल्ट में हमें कौन कौन से चिक्स मिल सकते हैं। सबसे पहले इसमें हमारे पास अल्बाइनो रेड आई आने के चांसेस हैं और इसके अलावा जो है क्रीमिनो हमारे पास आ सकता है और पेस्टलिनो आ सकता है। अल्बाइनो इनो जो कि ब्लैक आई होगा वो आ सकता है, डेकिनो आ सकता है और ब्लू इनो आ सकता है जो वो भी ब्लैक आई होगा, जबकि पावर ब्लू इनो भी हमारे पास आ सकता है। ये 6-7 बर्ड जो हैं ये आने के हमारे पास ज़्यादा चांसेस हैं। मज़ीद इस तरह की वीडियो के लिए हमें फॉलो करें।